सुंदरवन के जंगल में बहुत पक्षी रहते थे। उसी जंगल में टूनी चिड़िया अपने बेटी के साथ रहा करती थी। और उसी जंगल में एक कालू कौवा रहता था। वह सभी को परेशान किया करता था। एक दिन टूनी चिड़िया की बेटी लाडो चिड़िया उससे कहती है, मामा ये गर्मियाँ कब खत्म होगी, बारिश कब होगी, मुझे बहुत गर्मी लग रही है। बिटिया बारिश आने में अभी बहुत समय है, तुम मेरे पास आओ, मैं तुम्हें पंखे से हवा कर देती हूँ, जिससे तुम्हें गर्मी में राहत मिलेगी। लेकिन फिर भी टूनी चिड़िया की बेटी लाडो को बहुत गर्मी लगती है और वह अपनी मम्मा से कहती है, मम्मा मम्मा चलो ना हम नदी किनारे चलते हैं, वहाँ ठंडी ठंडी हवा चलती है, जिससे हमें गर्मी में राहत मिलेगी और वही हम अपनी प्यास बुझा लेंगे ठंडा ठंडा पानी पी के। टूनी चिड़िया अपनी बेटी की बात को मान लेती है और वह अपनी बेटी को लेकर नदी किनारे पहुंच जाती है। टूनी और टूनी की बेटी लाडो बहुत देर तक नदी किनारे बैठे रहते हैं। तभी अचानक काले काले बादल आ जाते हैं और जोरों से बारिश शुरू हो जाती है। सभी पक्षी बारिश का आनंद ले रहे थे। बारिश जोरों से हो रही थी। लाडो बेटा यहाँ से जल्दी चलो, नहीं तो हम रास्ते में फंस जाएंगे। इस बारिश ने तो विकराल रूप ले लिया है, जल्दी चलो बेटा। फिर टूनी चिड़िया अपनी बेटी के साथ जल्दी जल्दी घर लौटती है। जब वह अपने घर पहुंचती है तो देखती है, मम्मा मम्मा अपना घर कहाँ है? लाडो बेटा लगता है बारिश की वजह से अपना घर टूट गया। हे भगवान, इस गरीब को तुमने क्यों परेशान किया, क्यों मेरा घर तोड़ दिया? बारिश से तो तुमने हमें राहत दे दी, लेकिन हमारा घर तुमने तोड़ दिया। अब मैं अपनी छोटी सी बच्ची को लेकर कहाँ जाऊँ? दोनों माँ बेटी छुपने की जगह ढूंढने लगते हैं। मम्मा मम्मा वो देखो बंटी अंकल का घर, चलो हम उनसे चलकर मदद मांगते हैं। दोनों माँ बेटी फिर बंटी के घर के पास जाती हैं और दरवाजे पर दस्तक देती हैं। बंटी भैया, अरे ओ बंटी भैया, दरवाजा खोलो, हम दोनों बारिश में भीग रहे हैं। बारिश की वजह से हमारा घर टूट गया है। क्या हुआ, परेशान करने अब तुम घर भी आ गई। मैंने कोई धर्मशाला तो नहीं खोल रखी है जो तुम्हें भी रखूं और तुम्हारी बेटी को भी रख लूं अपने घर में। चलो अब जाओ यहाँ से। और बारिश की बौछारें मेरे घर के अंदर आ रही हैं। इतना सुनकर टूनी और टूनी की बेटी वहाँ से चली जाती है। वह लूसी के घर जाते हैं। लूसी उन्हें अंदर बुलाती है। लूसी सोचती है कि टूनी बहन उससे मिलने आई है, मगर लूसी जब यह सुनती है कि टूनी उसके घर रहने आई है तो लूसी टूनी को उसके घर से भगा देती है। अरे अरे टूनी बहन, ये क्या कह रही है आप? मैं आपको अपने घर पर नहीं रख सकती हूँ। मेरे घर में खुद ही मेरे 2 बच्चे और मेरे पति है। मैं आपको कहाँ रखूंगी? कालू कौवे के घर भी जाती है टूनी चिड़िया। कालू भैया मेरी मदद कर दो। कोई मुझे अपने घर पर रहने के लिए जगह नहीं दे रहा है। आपका घर तो बहुत बड़ा है, आप मुझे अपने घर में आज की रात
तुम्हें अपने घर पर नहीं रहने दे सकता। तुम यहाँ से जाओ। मेरा घर बड़ा तो है मगर वह तिनके का है, वह कमजोर भी है, और अगर तुम अपने बेटी के साथ आओगी मेरे घर में रहने के लिए तो मेरा घर टूट जाएगा। आज वैसे भी मेरे दोस्त आए हुए हैं मेरे घर रहने के लिए। चिड़िया जानती थी कि उसके घर में कोई नहीं है, वो वहाँ से चली जाती है। टूनी चिड़िया अपने सभी दोस्तों से मदद मांगती है मगर उसकी मदद कोई भी पक्षी और उसके दोस्त नहीं कर रहे थे। टूनी चिड़िया इधर उधर भटक रही थी अपनी बेटी के साथ और वह दोनों और आगे जाती है। तभी उन्हें एक कुटिया नजर आती है। बेटा देखो वहाँ एक कुटिया है, लगता है वह कोई साधु या संत की है। चलो हम वहाँ चलते हैं और उनसे मदद मांगते हैं, शायद अब वही हमारी मदद कर दे। टूनी चिड़िया अपने बेटी लाडो चिड़िया के साथ अंदर जाती है। अंदर जाकर वह देखती है कि वहाँ पर एक चील साधु बैठा हुआ है। वह साधु बाबा के ध्यान का टूटने का इंतजार करने लगती है। तभी साधु बाबा की आंखें खुल जाती है और वह टूनी चिड़िया और उसकी बेटी लाडो चिड़िया से कहते हैं, चिड़िया रानी बहुत परेशान लग रही हो तुम, क्या बात है? इतनी बारिश में मेरे कुटी के अंदर कोई परेशानी तो नहीं है? अगर कोई परेशानी है तो मुझे बता दो, मैं उसे जरूर हल करने की कोशिश करूँगा। मेरा घर तिनके का था चील बाबा जी, मेरा घर टूट गया है। मेरी किसी पक्षी ने भी मदद नहीं की, आप भी मेरी कोई मदद कर दीजिए। मगर बाबा जी आपका घर भी तो लकड़ी का है, पर आपका घर तो नहीं टूटा, लकड़ी तो गल जाती है ना बारिश में। अरे अरे चिड़िया, यह घर मामूली लकड़ियों का नहीं है, यह घर तो जादुई लकड़ियों का है। चाहे जितनी बारिश और चाहे जितनी तूफान हो, यह सब सह लेता है। तुम भी बना सकती हो जादुई लकड़ियों का घर। ये लो, इस जादुई लकड़ियों में तुम थोड़ी सी मामूली लकड़ियाँ मिला देना और अपना घर बना लेना। तुम्हारा घर भी इसी तरह का बनेगा और चाहे जितनी बारिश हो और या तूफान, यह सब सह लेगा। टूनी चिड़िया बाबा की झोपड़ी से कुछ ही दूर पर एक अच्छे से पेड़ पर अपना घोंसला बनाकर तैयार कर लेती है। जब टूनी चिड़िया और टूनी की बेटी अंदर जाती है तो उन्हें ठंडा ठंडा महसूस होता है। तब टूनी चिड़िया की बेटी कहती है, माँ साधु बाबा तो कितने अच्छे हैं, उन्होंने हमें तो घर बनाने के लिए जादुई लकड़ियाँ भी दे दी और यह घर तो अंदर से बहुत ठंडा है, इसमें तो हमें गर्मी भी नहीं लग रही है। और वह माँ बेटी उस घर में खुशी खुशी रहने लगती है। दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो इसे लाइक करना। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।